अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक हूँ। आज ही मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अपनी सहरी रूटीन कि हमारी जो सहरी है, सिंपल सी हमारी सहरी है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हमारी जो सहरी है, हम सहरी में क्या क्या खाते हैं। और जी सबसे पहले तो मैं ना पेड़े करने लगी हूँ, और पेड़े करने के बाद ना 5 मिनट का इनको ब्रेक दूंगी, 5-10 मिनट का। तो उसके दरमियान जी मैंने वज़ू कर लिया था। यहाँ पे सबसे पहले उठ के फ़्रेश होके वज़ू किया है। वज़ू करके सबसे पहले मैं करने लगी थी पेड़े, और पेड़े करने के बाद ना फिर मैं करूँगी तहज्जुद अदा। ठीक है, तहज्जुद अदा करूँगी। आप भी ज़रूर तहज्जुद पढ़ा करें। तो ये वैसे भी कहती हैं कि आप जो है ना, जो भी दुआ मांगे सच्चे दिल से, रो रो के, गिरा के, ठीक है, अल्लाह ताला से जो भी आप दुआ मांगने, इंशाल्लाह वो ज़रूर अल्लाह ताला पूरी करता है। तो वैसे भी कहते हैं कि ये जो तहज्जुद की नमाज है ना, ये बड़ी लाडली इबादत है, और ये अपनी बात जो है ना वो मनवा के रहती है। सुनने में तो ऐसा आया। तो जो आप लोग भी ज़रूर तहज्जुद पढ़ा करें। तो मैंने तो इंशाल्लाह जितने पूरे रमज़ान में मेरी यही कोशिश होगी कि सबसे पहले मैं जल्दी उठा करूँ। एक तो सहरी में, ठीक है, उठना तो हम लोगों ने, सब बहनों ने सहरी के लिए होता ही है। तो क्यों ना हम थोड़ी देर और ज़्यादा पहले उठ जाया करें, 10 मिनट के लिए, कि ताकि हम जो अपनी तहज्जुद है वो भी अदा कर सकें। तो अल्लाह ताला से जो आप लोगों ने मेरी बहनों मांगना है वो भरपूर तरीके से दिल खोल के मांगे। इंशाल्लाह आपको अल्लाह ताला ज़रूर उस चीज़ से नवाजेगा। तो चलें जी, पेड़े यहाँ पे मैं कर लूँगी आहिस्ता आहिस्ता से, ठीक है। अपने लिए जी मैंने किया है चौकोर पराठे वाला पेड़ा। आज आपके साथ मैं करूँगी चौरस पराठे कि मैं किस तरह बनाती हूँ। वैसे तो सारी ये चौरस पराठे की सेम ही है पेड़े करने की। तो चलें जी, बेटों के लिए, बेटी और बेटे के लिए जो था वो मैंने किया था बल वाला पेड़ा। अच्छा, मैं जब भी जल्दी वो वॉइस ओवर कर रही होती हूँ ना, मेरी ज़ुबान जो है ना वो बीच में अटकना शुरू हो जाती है। आप लोग प्लीज़ इग्नोर किया करें। तो चलें जी, अब जी मैंने पेड़े करके नमाज़ वगैरह पढ़ के मैं आ गई थी तहज्जुद की, और यहाँ पे जी मैंने सहरी बनाना जो है वो स्टार्ट कर दी है। तवा मैंने ऊपर रख दिया है, ठीक है। बच्चों को साथ साथ मैं उठा रही थी, आवाज़ें दे रही थी, कभी उनके पास जा रही थी, कभी टेबल पे अंदर कुछ दही रख के आ गई, चीनी रख के आ गई, पानी रख के आ गई, सब कुछ अंदर सेट कर दिया। बस जी पराठे बनाऊंगी मैं, जल्दी से तैयार करूंगी, और एक एक करके पराठा जो है वो मैं बच्चों को देती जाऊंगी। एक एक ही खाएंगे ये, और बिल्कुल छोटे से मैंने पेड़े किए हैं, ज़्यादा दरमियाने से साइज़ के हैं। आज ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी अपनी अफ्तारी की रूटीन भी। सिंपल सी हमारी अफ्तारी है, ठीक है। और जी आप लोग मेरे चैनल में न्यू है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंचे। जी बच्चों के पराठे जो हैं दोनों के बन गए हैं, और हस्बैंड को भी मैंने दे दिया है पराठा बना के, ठीक है। और हल्का फुल्का सा उनका पहले मैंने पराठा जो था वो बना दिया था। सालन भी था वो मैंने गर्म कर लिया। दही बच्चों को चीनी डाल के मैं दे आई हूँ। चीनी जो है वो बच्चे मेरे बहुत थोड़ी सी लेते हैं योगर्ट के अंदर, ठीक है, ज़्यादा मीठा वो पसंद नहीं करते हैं। और चाय मैंने एक साइड पे अपनी रख दी है चीनी पत्ती डाल के, ठीक है। सुकराल जो है ना वो मैंने कितने दिनों से ना वो की हुई है, स्किप की हुई है समझ लें। सुकराल का टेस्ट जो है ना वो अब
मुझे अच्छा नहीं लग रहा कुछ दिनों से ना। मेरी तबीयत ख़राब हुई थी और मेडिसिन वगैरह खाई है ना, तो मुंह का टेस्ट मेरा इतना कड़वा था कि चाय में डाल के सुकुराल ले रही थी ना, तो वो उसका टेस्ट मुझे कुछ अच्छा नहीं था लग रहा। और तब से जो है ना मैं फिर से चीनी पे आ गई हूँ। अब जब चीनी से मेरा दिल भर जाएगा ना, फिर सुकुराल पे आ जाऊँगी, ठीक है। तो अभी जो थी, चलें जी, मेरी चाय भी साथ साथ स्टार्ट हो रही है और आपके साथ बातों बातों में मेरा जो पराठा है वो भी माशाल्लाह से पकने वाला है, ठीक है। और इसके बाद हम करेंगे जी अपनी मज़े से सहरी। तो चलें जी, फिर उसके बाद होगी नमाज़ वगैरह, बच्चे वज़ू वगैरह करेंगे, फिर ब्रश करेंगे और नमाज़ पढ़ के ये फिर सो जाएंगे। और ये थी हमारी सहरी की रूटीन। और फिर मैं नहीं सोती हूँ जल्दी, मैंने नहीं सोना, मैं नमाज़ वगैरह पढ़ के तस्बीह वगैरह करूँगी मैं। और फिर बच्चों का स्कूल का जाने का टाइम हो जाता है। इनकी टाइमिंग है बच्चों की 8:30 बजे की तकरीबन। तो इनको मैंने उठाना होता है 7:45 बजे या 7:30 बजे उठा देती हूँ बच्चों को, क्योंकि नाश्ता वगैरह तो उन्होंने करना नहीं होता। सिर्फ कल तो मैंने ऐसे किया था कि बिल्कुल पूरे 8 बजे इनको उठाया था, 8:30 बजे की इनकी टाइमिंग है सुबह स्कूल की। तो 8 बजे उठाया था, बस इन्होंने मुंह हाथ धोया और चले गए स्कूल यूनिफॉर्म पहन के। तो लेकिन बेटी कह रही थी मामा आपने मुझे जल्दी उठाना है, 7:30 बजे। बेटा भी कह रहा था कि जल्दी उठाना है, तो हम जल्दी जाएंगे स्कूल। मैंने कहा चलो ठीक है। तो आज इनको मैंने उठाना है 7:30 बजे। फिर मैं उठी रहती हूँ, फिर उठ के जो सहरी के बर्तन वगैरह होते हैं वो वॉश करती हूँ। वो वॉश करके फिर मैं थोड़ी सी किचन वगैरह सेट करती हूँ। किचन वगैरह सेट करने के बाद फिर जो है उसके बच्चों को बेच के फिर मैं सो जाती हूँ। फिर मैं उठती हूँ तकरीबन 11 बजे उठती हूँ। फिर उसके बाद जो हस्बैंड के साथ कोई सौदा वगैरह लाना, उनके साथ बाहर जाना हो तो वो हम लेके आ जाते हैं। फिर बच्चों का स्कूल का टाइम हो जाता है। अच्छा जी, तो ये थी जी मेरी न्यू लाइट जो मैंने किचन में लगाई है। बहुत प्यारी सी मून बने हुए हैं, बड़े प्यारे से ये। और अब जो है वो मुझे तैयारी जो है अपनी किचन की कंप्लीट लगी है सारी, माशाल्लाह से। और जी आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ, आज मैं बना रही हूँ लजीज़ा की रसमलाई। ये मेरे बच्चों को माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा पसंद है रसमलाई। तो आज मैं बनाने लगी हूँ रसमलाई। चलें जी आए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला के नाम से। तो चलें जी, सबसे पहले जो है हमने रसमलाई का जो पैकेट था वो मैंने खोल लिया और दूध जो था 1 लीटर मैंने पतीली के वो अंदर उबालने के लिए रख दिया, ठीक है। और इसमें ना तकरीबन 1.5 कप मैंने पानी ऐड किया दूध में। तो इसको आपने ना हल्की हल्की आंच पे ना साथ साथ पकाते रहना है। और इसके लिए चाहिए हमें 1 अदद अंडा। अंडे को आपने अच्छे तरीके से फेंट लेना है। और 4 से 5 तकरीबन 4 जो टेबल स्पून है इसके चाहिए चाय वाले चम्मच के, सॉरी टेबल स्पून ही मैंने क्या बोलना था, मैंने बोला था चाय वाले जो चम्मच होती है ना 4, वो चाहिए ऑयल के, ठीक है। और जो बड़े खाने के चम्मच है ना ये चाहिए अंडे के, ठीक है, 4 अदद। अगर कम ज़्यादा करने हो तो आप वो मिक्सर जो है ना गूंदते वक्त हिसाब किताब लगा लें। तो अंडा जो था ना तकरीबन मैंने पहले 4 चम्मच डाला था तो वो कम लग रहा था, तो फिर उसमें 1 चम्मच मैंने और ऐड किया था। और ये देखें ये तकरीबन मेरी 12 से 13 ये जो थी ना बेजवी की शेप की, आपने ये छोटे छोटे सी नहीं ये पेड़े से कर लेनी है बेजवी की शेप की, ठीक है। इसको आराम आराम से ऐसे राउंड राउंड करके ना ऐसे हाथ में घुमाते जाना है इसको। और एंड पे फिंगर के साथ जहाँ से वो थोड़ी सी वो फटना शुरू हो जाती है ना उसको हाथों के साथ थोड़ा गोल करेंगी तो वो बड़ी प्यारी सी ना ये सारी ये देखें ऐसे बेजवी की शक्ल की ना बड़ी प्यारी सी इसकी गोलियाँ बन जाएंगी। तो दूध साथ साथ ऊपर जो है वो कर रहा है अच्छे तरीके से। और ये देखें, अच्छा मेरा दूध जो था ना अभी सही तरीके से इतना करा नहीं था, वरना तो इसके ऊपर लिखा हुआ है कि जैसे साथ साथ दूध बॉईल होता जाए ना तो साथ साथ बना बना के ना आप बारी बारी भी इसमें डाल सकते हैं। लेकिन मैंने ऐसे किया था, मैंने सारी एक दफ़ा बना ली थी। जब मेरा दूध अच्छे तरीके से पक गया था ना फिर इसके ऊपर जो था एक एक करके ना मैं डालती गई हूँ, सारी एक साथ नहीं डाली है कि टूट ना जाए। एक एक करके आप आराम आराम से हल्के हल्के हाथों में इसकी जो सारी थी ना ये गोलियाँ सी बनाई हैं जो वो डाल दें। और ये देखिए माशाल्लाह से सारी इतनी मज़े की इतनी प्यारी लग रही है ना, ये देखिए फूल के ये जब बनाए तो बनती छोटी हैं लेकिन जब ये दूध में जाती है ना थोड़ी देर पकने के बाद ये फूल जाती हैं, काफ़ी बड़े साइज़ की हो जाती हैं। ये देखें
अब इसको थोड़ी देर के लिए हम मज़ीद और पकाएंगे। तो झटपट सी में हमारी जो रेसिपी है ये देखें जी, रसमलाई की ये तैयार हो गई है माशाल्लाह से। ये देखें इसकी ये लुक है फ़ाइनल। तो अभी इसको ना मैं आपको दूसरे डोंगे में ना सर्व करके तो दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखो माशाल्लाह से ज़रा भी नहीं ये टूटी, इतनी प्यारी मज़े की ये गोल गोल सारी बनी थी। ये देखें। अच्छा, इसमें मैंने कोई अपनी रेसिपी ना नहीं की है, अपनी रेसिपी से नहीं ये बनाई। जो इसके ऊपर लिखी होती है ना इनकी रेसिपी रसमलाई के ऊपर, वो ही मैंने इसको फॉलो किया है। ठीक है, इसमें कोई मेरी अपनी रेसिपी नहीं है। चलें जी, ये जो थी आगे जो रूटीन है ना, ये मेरी अफ्तारी की रूटीन है। रसमलाई जो थी ना ये मैंने दिन को ही तैयार करके रख दी थी। तो इसको हम ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देंगे जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी ना। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, जैसे ये ठंडी होगी इसको हम फ्रिज में रखेंगे। तो चलें जी, ये देखें अब आगे चल के करते हैं हम अपना काम स्टार्ट। ये देखें जी, मज़े की हमारी रसमलाई जो थी वो बन के तैयार हो गई है। जी, यहाँ पे मैं बनाने लगी थी रोल वाले समोसे। और रोल वाले समोसे में मैं डालूँगी आलू की जो पीठी है वो डालूँगी। स्प्रिंग रोल नहीं है ये, ठीक है। और ये सादे आलू वाले रोल हैं। तो चलें जी, पट्टियाँ जो थी वो बाज़ार से मंगवा ली थी हमने, समोसा पट्टी जो, फिर समोसा बोल रही हूँ आज, मुझे पता नहीं क्या हो गया। समोसा पट्टी नहीं है ये रोल पट्टी है। ये तो हम लेके आ गए थे और पीठी जो थी वो मैंने घर में बना के तैयार कर ली थी। तो चलें जी, ये देखें बारी बारी करके ना इस तरह करके हम अपने सारे स्टार्ट कर लेंगे। साथ अपनी बेटी को भी लगाती हूँ जल्दी जल्दी से ताकि हमारा काम हो जाए। और जी बच्चों के लिए फ्राइज़ बना रही हूँ मैं। तो इसके ऊपर मैंने हल्का हल्का सा मैदा भी लगाया था। अगर मैदा लगा लेना तो ये बड़े अच्छे से क्रिस्पी से ना आपके जो फ्राइज़ है ना ये बनती हैं। और पूरे रमज़ान में जब भी मेरी अफ्तारी होगी ना, आपको ये फ्राइज़ मेरी व्लॉग में ज़रूर नज़र आएंगे। क्योंकि मेरे बच्चे जो हैं ना वो माशाल्लाह से फ़्राइज़ जो है वो बहुत शौक़ से खाते हैं। कोई और चीज़ बने या ना बने, लेकिन फ़्राइज़ जो है ना वो मेरी अफ्तारी में बनते ही बनते हैं। चलें जी, साथ साथ मैं फ़्राइज़ बना रही थी, एक फिरा उसका निकाल रही थी, एक फिरा इसका निकाल रही थी, बारी बारी ना दोनों चीज़ें। तो टाइम जी शॉर्ट सा रह, टाइम जो है वो बहुत कम रह गया अफ्तारी में। तो जल्दी जल्दी से हम अपने रोल भी हैं वो बारी बारी करके ना स्टार्ट कर लेती हैं फ्राई करना। ये देखिए ऐसे करके हल्के हल्के हाथों से डाल के, एहतियात के साथ कि आपके हाथों के ऊपर जो है ना वो घी ना आके पड़े, ठीक है। ये देखें जी, ये हमारे रोल कुछ तैयार हो गया है। और साथ साथ कर रहे हैं पानी की तैयारी। पानी में जी हम बना रहे हैं, कल 2 दिन तो हमने इफ्तारी बनाई है ना, तो उसमें हमने बर्फ़ ऐड नहीं की थी, सादा सिर्फ पानी बना रहे थे। लेकिन आज जो है, आज बेटी कह रही मम्मा इसमें बर्फ़ भी ऐड करते हैं। टैंक बनाया था और ये छोटे जग में साथ बना लूँगी मैं जामेश्री। बेटी जो है वो शरबत तैयार कर लेगी, मैं जो है जल्दी जल्दी से चीज़ें फ्राई कर लूँगी। और दही भल्ले जो आपको मैंने दिखाई हैं, दही भल्ले जो आई हैं वो मेरी देवरानी की तरफ से आई हैं, उन्होंने भेजी हैं। और मैंने उनकी तरफ भेजे हैं ये रोल और फ्राइज़। ये देखें जी कितने मज़े के ना क्रिस्पी से हमारी फ़्राइज़ जो है ना, ऐसे ही हम सारे तैयार कर लेंगे। ये थी जी मेरी सहरी से लेके इफ्तार तक की रूटीन। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज का मेरा व्लॉग ज़रूर अच्छा लगा। मुझे अपनी दुआओं में और मेरी फैमिली को ज़रूर याद रखें। ओके जी, आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होती है। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय, टेक केयर।